काली खांसी के लक्षण पहचानिए। काली खांसी, जिसे पर्टूसिस भी कहा जाता है, छोटे बच्चों के लिए खतरनाक बीमारी हो सकती है। इस बीमारी में बच्चे को बार-बार तेज खांसी आती है। खांसी के बाद सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज़ भी सुनाई दे सकती है। कभी-कभी खांसी के बाद उल्टी और कमज़ोरी भी महसूस होती है। अपने बच्चे को समय पर डीपीटी का टीका ज़रूर लगवाएं। समय पर टीकाकरण ही सुरक्षित बचपन की सबसे बड़ी सुरक्षा है।